Welcome to your favorite learning channel, Voice of Surya. Today we are going to see the CCS CC rules 1965 in a very simple way. First of all, we'll go through the disclaimer. Please go through the full rule positions before implementing them. Now, with regard to the CCS CC rules 1965, rules 1, 2, and 3 are only the preliminaries which mention the date of enforcement of these rules and provide for definitions of some important terms and applicability of these rules. Rules 4, 5, 6 and 7 are about the classification of services under the Government of India with regard to the various posts which we come across. Rules 8 and 9 are about the appointing authorities for various posts. As such, there is not much to explain from Rule 1 to Rule 9. Straight away, let us go to Rule 10. Now, Rule number 10 of CCS CC Rules 1965 speaks about suspension. Suspension only means temporary detachment from duties. It is not a punishment or a penalty, but under certain specified circumstances, an individual, that is an employee, will be kept away from his duties, and that particular process is called suspension. And only the appointing authority or his higher authority or the delegated disciplinary authority only can place a government employee under suspension. Once a suspension order is issued, it has to be reviewed on completion of 90 days, failing which it will automatically get revoked. When a government employee is under detention for more than 48 hours, or if he is given an imprisonment term for more than 48 hours, or if he is given any penalty of dismissal or removal of compulsory retirement from service, which is set aside by court under certain circumstances, and is then later reinstated, the intervening period will also be treated as deemed suspension. Remember, suspension and deemed suspension are two different things under two different circumstances also. Now, rule number 11 of CCCC rules says that only the penalties listed in this particular rule can be levied after conclusion of the disciplinary proceedings. So the penalties are of two types, minor and major. Only any of these penalties can be levied on government employees after giving a opportunity. Anything outside this list cannot be levied. This is the list of minor penalties which you can see. And this is the list of major penalties. After completion of the disciplinary proceedings or after giving a charge sheet under Rule 14 or Rule 16, whatever is required, penalty can be given only out of these. The disciplinary authority cannot devise his own penalty and implement the same or impose the same on the government employee. Now, who can impose the penalty? This is a very good, valid question. Only the President of India or the appointing authority or any other specified authority as per delegation of powers, only these officials can impose any penalty after conclusion of the disciplinary proceedings. Not everybody is empowered with this power. Rule 13 says, who is the authority to institute disciplinary proceedings? Again, the same thing, the President or the appointing authority or the disciplinary authority only can institute the disciplinary proceedings. Rule 14 of CCCC rules bolta hai ki agar aapko major penalty impose karna hai kisi government employee ke upar, to pehle aapko charge sheet dena padega us bande ko. Charge sheet mein hum clearly likhenge ki kya unhone galti kiya hai, kaise kaise galti hua hai. Usko support karne ke liye ek list of documents bhi hame dena hai aur usko सपोर्ट करने के लिए एक विटनेसेस का भी लिस्ट हमें देना पड़ेगा, जो विटनेसेस जो है इंक्वायरी ऑफिसर के सामने आकर के बोलते हैं कि हाँ ये गलती हुआ है और वो खुद उस चीज के लिए विटनेस है। ये पूरा लिस्ट बनाने के बाद राइटिंग में चार्जशीट सर्व करना पड़ेगा गवर्नमेंट एम्प्लॉय को। तो राइटिंग में चार्जशीट सर्व करने के बाद जनरली 15-20 दिन के अंदर चार्ज ऑफिसर, मतलब जिसको चार्जशीट दिया है, उस बंदे से जवाब आ जाएगा। जवाब आने के बाद डिसिप्लिनरी अथॉरिटी खुद भी उस चीज पे इंक्वायरी कर सकते हैं। अगर उनके पास टाइम नहीं है तो एक इंक्वायरी ऑफिसर को और एक प्रेजेंटिंग ऑफिसर को अपॉइंट करके इंक्वायरी करने के लिए बोलेंगे। जब बोलेंगे तो उसके फोटोकॉपीज, जितने भी हमने चार्जशीट के साथ दिए थे, वो सारे फोटोकॉपीज
दोनों पार्टीज को देंगे और ओरिजिनल्स जो है इंक्वायरी ऑफिसर को देंगे, एंड जिसको चार्जशीट मिला है वो इंक्वायरी ऑफिसर के सामने हाजिर होके जो भी उन्होंने बताना है वो बताएंगे। वो इस पर्पस के लिए एक डिफेंस असिस्टेंट का भी हेल्प ले सकते हैं। सब कुछ हियरिंग होने के बाद इंक्वायरी ऑफिसर फाइनली अपना रिपोर्ट लिखेंगे कि ये चार्ज जो है प्रूव्ड हुआ है या नहीं हुआ है। उसके बाद एक रिपोर्ट बनाएंगे इंक्वायरी ऑफिसर, जिसमें ये क्लियरली लिखा होगा कि क्या इनके ऊपर एलिगेशंस है, चार्जेस क्या है, और इसके जवाब में उन्होंने क्या बताया है, विटनेसेस ने क्या बताया है। उसके बाद एविडेंस के रूप में जो भी सामने आए हैं उसका असेसमेंट के बाद हर एक आर्टिकल ऑफ चार्ज का क्या निष्कर्ष निकलता है, फाइंडिंग्स ऑन ईच आर्टिकल ऑफ चार्ज, जितने भी आर्टिकल हैं वो एक एक आर्टिकल प्रूव हुआ या नहीं हुआ है वो बहुत क्लियरली आर्टिकल वाइज लिखा जाएगा इंक्वायरी रिपोर्ट में इंक्वायरी ऑफिसर के द्वारा। रूल 15 में ये लिखा गया है कि इंक्वायरी रिपोर्ट मिलने के बाद डिसिप्लिनरी अथॉरिटी क्या करना चाहिए। जो इंक्वायरी ऑफिसर का फाइंडिंग्स है कि चार्ज प्रूव हुआ या नहीं हुआ है उसके साथ डिसिप्लिनरी अथॉरिटी एग्री कर सकते हैं, डिसएग्री भी कर सकते हैं। वो ये भी देखेंगे कि इंक्वायरी करने के टाइम में पूरा प्रोसीजर फॉलो हुआ कि नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो जहां से नहीं हुआ वहां से दोबारा इंक्वायरी करने के लिए भी वो वापस इंक्वायरी ऑफिसर के पास भेज सकते हैं। अगर प्रोसीजर फॉलो हुआ है और वो एग्री करते हैं तो एक कॉपी ऑफ द इंक्वायरी रिपोर्ट चार्ज ऑफिसर को भेज दिया जाएगा। अगर ये डिसएग्री करते हैं तो डिसएग्रीमेंट का रीजन एक डिसएग्रीमेंट नोट बना करके वो नोट के साथ इंक्वायरी रिपोर्ट चार्ज ऑफिसर को भेजेंगे डिसिप्लिनरी अथॉरिटी। उसके बाद चार्ज ऑफिसर से दोबारा एक रिप्रेजेंटेशन लिया जाएगा कि आपके ऊपर ये हुआ है, ये रिपोर्ट आया है, इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे। उनका दोबारा रिप्लाई लेने के बाद फिर इंपोज करेंगे पेनाल्टी, एनी ऑफ द पेनाल्टीज लिस्टेड इन रूल 11। अगर वो संतुष्ट हैं उसके जवाब से तो चार्जशीट को ड्रॉप भी कर सकते हैं। इसमें एक चीज ध्यान में रखने का है, रूल 14 में अगर चार्जशीट दिया है तो मेजर पेनाल्टी भी लग सकता है, माइनर पेनाल्टी भी लग सकता है, मतलब दोनों में से कोई भी एक पेनाल्टी। जरूरी नहीं है कि मेजर ही लगना है, माइनर भी लग सकता है। इट ऑल डिपेंड्स ऑन केस टू केस एंड डिफर्स फ्रॉम द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ऑल्सो। अगर मिसकॉन्डक्ट एक माइनर नेचर का है और आप माइनर पेनल्टी देना चाहता है डिसिप्लिनरी अथॉरिटी तो रूल 16 पिक्चर में आएगा। रूल 16 के हिसाब से अगर आपने चार्जशीट दिया है तो इसमें कोई इंक्वायरी करने का स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है। इट डिपेंड्स ऑन द केस टू केस ऑल्सो, बट उसका जवाब जरूर लेना पड़ेगा चार्ज ऑफिसर का। जवाब लेने के बाद वो क्या बोल रहे हैं और हमने क्या एलिगेशन लगाया दोनों देख करके पेनाल्टी अगर लगाना है तो माइनर पेनाल्टी में से कोई भी माइनर पेनाल्टी लगा सकते हैं। अगर चार्ज ऑफिसर का जवाब हमें ठीक लगा है तो डिसिप्लिनरी अथॉरिटी चार्ज को ड्रॉप भी कर सकते हैं। नाउ रूल 17 स्पेसिफाइज दैट व्हाटएवर इज द ऑर्डर ऑफ द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी इट हैज टू बी इन राइटिंग एंड हाउ इट हैज टू बी कम्युनिकेटेड। ऑर्डर्स ऑफ द डिसिप्लिनरी अथॉरिटी शैल बी कन्वेड इन राइटिंग अलॉन्ग विद कॉपी ऑफ फाइंडिंग ऑन ईच आर्टिकल ऑफ चार्ज। वेन देर इज अ डिसएग्रीमेंट द रीजन फॉर द डिसएग्रीमेंट शैल ऑल्सो बी सप्लाइड टू द चार्ज ऑफिसर बिकॉज द चार्ज ऑफिसर शुड नो वॉट इज गोइंग ऑन अगेंस्ट हिम। Now, when more, two or more government servants are concerned in one single case, the competent authority may make an order that the disciplinary action against all of them may be taken in a common proceeding. अगर एक ही केस में एक ही टाइप के मिसकॉन्डक्ट में दो से ज्यादा लोग अगर इन्वॉल्व हैं तो कॉमन प्रोसीडिंग भी करने के लिए डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ऑर्डर कर सकते हैं। इसके लिए प्रोविजन रूल 18 में है। रूल 19 ये बोलता है कि कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस ऐसे होंगे जहां पर प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है इंक्वायरी होल्ड करना एक प्रोसीजर के हिसाब से, या फिर वैसा करने में सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट जो है, सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री जो भी है वो अगर खतरे में है, या फिर किसी कोर्ट ने किसी बंदे को कन्विक्ट कर दिया है कि उसको सजा होगी जेल में, तो वैसे केसेस में बिना किसी इंक्वायरी के सीधा सीधा ऑर्डर हम पास कर सकते हैं। कोई चार्जशीट अलग से देने की या कोई प्रोसीजर फॉलो करने की कोई जरूरत नहीं है।
लेकिन ये जो थर्ड केस है कन्विक्शन लीडिंग टू पेनल्टी, इस पर्टिकुलर केस में गवर्नमेंट सर्वेंट उनको एक अपॉर्चुनिटी हमें देना पड़ेगा कि हम ये करने जा रहे हैं, अगर आपको कुछ बोलना है तो आप राइटिंग में अपना रिप्रेजेंटेशन दे दीजिए। रिमेंबर दिस इज ओनली अंडर रूल 19, अदरवाइज आपको रूल 14 में पूरा प्रोसीजर फॉलो करना पड़ेगा अगर मेजर पेनल्टी लगाना है। अगर रूल 16 में है तो माइनर पेनल्टी है तो आपको चार्जशीट उस तरीके के करना है, उसमें आपको इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है। लेकिन रूल 19 में ये प्रोविजन है वेयर इट इज नॉट प्रैक्टिकली पॉसिबल टू होल्ड एन इंक्वायरी इन द इंटरेस्ट ऑफ द सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट और इफ इट इज अ केस ऑफ कन्विक्शन लीडिंग टू ए पेनल्टी यू कैन स्ट्रेट अवे पास द ऑर्डर विदाउट फॉलोइंग द प्रोसीजर। रूल 20 एंड 21, दिस इज रिलेटिंग टू द एक्शन ऑन ऑफिसर्स हु हैव बीन बोरोड और लेंट टू स्टेट गवर्नमेंट। स्टेट गवर्नमेंट से यदि हमने डिपुटेशन पे लिया या स्टेट गवर्नमेंट को हमारे यहां से डिपुटेशन पे गया, उन लोगों के ऊपर कैसे एक्शन लेना है। एक्शन लेने का प्रोसीजर वही है टोटली, बट पेनल्टी लगाने के टाइम में जिस डिपार्टमेंट से बंदा आया है उस डिपार्टमेंट को कंसल्ट करेंगे, पेनल्टी वो लगाना है या बोरोइंग डिपार्टमेंट लगाना है। रूल 22 के हिसाब से प्रेसिडेंट ने कोई ऑर्डर बनाया है या डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग से रिलेटेड अदर देन सस्पेंशन ऐसा कोई ऑर्डर अगर डिसिप्लिनरी अथॉरिटी ने दिया है, या फिर रूल 14 में इंक्वायरी के दौरान जब इंक्वायरी ऑफिसर कोई ऑर्डर पास करते हैं तो इन चीजों के ऊपर कोई अपील हो नहीं सकता। उस टाइम में जो भी डिसीजन लिया गया है दैट विल बी द फाइनल ऑर्डर, उसके ऊपर कोई अपील नहीं है। बट रूल 23 बोलता है सस्पेंशन के ऊपर ऑर्डर्स ऑफ सस्पेंशन एंड पेनल्टी दे कैन बी अपील्ड अगेंस्ट। क्यों सस्पेंड हुआ है बंदा और वो पेनल्टी के ऊपर बाद में अपील करना, इन दोनों के लिए प्रोविजन बनाया गया है। दिस इज एज पर रूल 23। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को लगता है कि जो पेनल्टी लगाया उसको सही अथॉरिटी ने नहीं लगाया तो उनको अपील करने का भी प्रोविजन है रूल 24 के अगेंस्ट में। रूल 25 बोलता है कि इन एनी केस अगर आपको अपील करना है तो दैट शुड बी विद इन 45 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ रिसीट ऑफ द पेनल्टी ऑर्डर। अगर कोई पर्टिकुलर सर्कमस्टांसेस है जो 45 डेज के अंदर एम्प्लॉय नहीं कर पाया, अगर वो जेन्युइन रीजंस है तो 45 डेज का पीरियड भी कंडोन किया जा सकता है। अपील शुड बी एड्रेस्ड टू द करेक्ट अपीलेट अथॉरिटी गिविंग द फुल डिटेल्स ऑफ द केस एंड शुड बी इन ए प्रॉपर लैंग्वेज। एंड अपीलेट अथॉरिटी जिनके पास अपील आता है वो क्या करेंगे, पूरा प्रोसेस को वेरीफाई करेंगे कि इंक्वायरी का प्रोसेस पूरा तरीके से हुआ कि नहीं हुआ है, एविडेंस बराबर है कि नहीं, क्वांटम ऑफ पेनल्टी जो लगाया है वो रीजनेबल है कि नहीं। उसके बाद देन ही विल डिसाइड वेदर टू इंक्रीज द पेनल्टी, डिक्रीज द पेनल्टी, कन्फर्म द सेम पेनल्टी और टोटली रिमूव द पेनल्टी, इनमें से कुछ भी हो सकता है। दिस इज द टोटल डिस्क्रिप्शन ऑफ द एपेलेट अथॉरिटी। एंड रूल 28 बोलता है कि जो भी ऑर्डर्स एपेलेट अथॉरिटी ने लिया है, जो भी डिसीजन, उसको एक ऑर्डर के फॉर्म में राइटिंग में कम्युनिकेट करके इंप्लीमेंट करना है, ये मैंडेटरी है। रूल 29 बोलता है कि प्रेसिडेंट और एनी अदर एम्पावर्ड अथॉरिटी वो अपने आप किसी भी रिकॉर्ड को कॉल फॉर करके पेनल्टी ऑर्डर को रिवाइज कर सकते हैं। रूल 30 बोलता है कि कोई भी ऑर्डर निकलेगा इस रूल्स के अंदर तो वो ऑर्डर जो है इन पर्सन कंसर्न गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सर्व किया जाएगा या फिर उसको कम्युनिकेट किया जाएगा रजिस्टर्ड पोस्ट में। बाकी जो रूल्स है ये तो मिसलेनियस रूल्स, इसके अंदर द ट्रांजिटरी प्रोविजंस फॉर शिफ्टिंग टू न्यू रूल्स, द रिपील ऑफ द अर्लियर रूल्स एंड पावर्स टू रिमूव डाउट्स बाय द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी वेयर एवर रिक्वायर्ड। तो इसके साथ हमने CCS CCA रूल्स 1965 का मोटा मोटी हमने पूरा कवर कर लिया है। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज, अगर किसी एम्प्लॉय के ऊपर हमें एक्शन लेना है तो उसको क्या सस्पेंड करना जरूरी है, चार्जशीट देना है तो पहले सस्पेंड करना जरूरी है क्या, सस्पेंशन अगर करेंगे तो उसके कंडीशंस क्या क्या होंगे और गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सस्पेंशन पीरियड के टाइम पे क्या क्या मिलेगा और उसके हक क्या क्या है इस मामले में, ये सब हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट द नोटिफिकेशन ऑफ द नेक्स्ट वीडियो। नेक्स्ट वीडियो इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। विद बेस्ट विशेस फ्रॉम वॉइस ऑफ सूर्या, नमस्ते, जय हिंद।